हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? की आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर तुम देखिए समझाऊँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास रेडमी का 9 प्राइम डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास कोई रेडमी का 9 प्राइम डिवाइस, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं स्पोकन 100% फिक्स करूँ उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लेकर यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन भी लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट कर देने की कोशिश करता हूँ। गाइस आपका रीजन कुछ भी हो सकता है, जैसे किसी वजह का सवाल है कि भाई हमारे स्पीकर में साउंड है कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, या स्पीकर का साउंड है ऑटोमेटिक रुक गया है। किसी वजह का सवाल है कि भाई हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी उड़ गई जिस वजह से साउंड है कम आ रहा है। किसी वजह का सवाल है हमारा मोबाइल पानी में कुछ स्पीकर में से पानी कैसे निकालें। आपका कोई भी सवाल आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। यहाँ पर मैं आपको लेकर चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर जो आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊँगा सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है। आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहली बात तो आपको जाना है सेटिंग के अंदर, एंड जैसे आप सेटिंग में आओगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसका नाम है एडिशनल सेटिंग। इस पर आपको क्लिक करना है। हालांकि आपके पास में एक ऑप्शन आता है क्लियर स्पीकर, बट इस पर क्लिक मत करना, ठीक है। आपको सबसे पहले जाना है एसबीएलटी में। आपको यहाँ पर 3 ऑप्शन मिलेंगे, सॉरी 4, जो कि ऊपर लिखा है जनरल, विजन, हेयरिंग, फिजिकल। आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हेयरिंग वाले पे। जैसे आप हेयरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको चेक करना है ऑडियो बैलेंस लेफ्ट की दिखा रहा है कि राइट की साइड दिखा रहा है, ठीक है। ऐसे करके राइट दिखा रहा है, तो आपको इसे बीचों बीच में कर देना है। ये लाइन लिखी है, लाइन छपी है वहीं पर, ये डिफ़ॉल्ट पे लगा देना आपको एक बार। जैसे आप डिफ़ॉल्ट पे लगा दोगे आपके स्पीकर में से प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। अगर आ नहीं रहा था तो, जैसे किसी वजह का सवाल है, हमारा तो ऑलरेडी डिफ़ॉल्ट पे लगा हुआ बीच बीच में, तो आपको इसको एक बार लेफ्ट करके या राइट करके दोबारा से बीच बीच में लगा देना है। मतलब एक बार इसे हिला देना, ठीक है, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। देन यहाँ पर आना बैक। जैसे बैक आओगे अब आपको गूगल पे जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर, सॉरी क्लियर स्पीकर। जैसे आप इतना सर्च करो क्लियर स्पीकर, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर। इस पर आपको क्लिक करना फर्स्ट पर ही। ये वेबसाइट बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा चार्ज नहीं देना। तो यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं, ऐड पर ध्यान नहीं देना है। आपको ये दिखाई दे रहा है वाटर सा निकलता हुआ, इस पर आपको बटन पर क्लिक करना है। देखो ऐड आ गया, नीचे कर देता हूँ मैं। तो ऐड वगैरह ध्यान नहीं देना। ये आपको दिखाई दे रहा है गोटा सा बीचों बीच में, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउडली साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी हो स्पीकर में से निकाल कर फेंक देगा। आपका स्पीकर पूरी तरह से क्लीन एंड साफ हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। चलिए हम क्लिक करते हैं एक बार। तो देखा मैंने जैसे क्लिक किया काफ़ी लाउडली साउंड हुआ होगा, पता नहीं हुआ कि नहीं हुआ, क्योंकि मेरे डिवाइस में तो माइक लगा हुआ है, मुझे सुनाई नहीं दिया। अब मैं एडिटिंग करूँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा। तो आपको ऐसे क्लिक करना है और काफ़ी लाउडली साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी वो निकाल कर फेंक देगा। प्रॉपर तरीके से साउंड क्लियर हो जाएगा, पूरी तरह से अच्छी आवाज़ आने लगेगी पहले की तरह ही। तो आप इस सेटिंग को फॉलो कर लेना एक बार, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। कोई सवाल है आपका कमेंट कर सकते हो। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना है।